टॉमी मैं घर आ गया। मालिक आप ज्यादा थके हुए लग रहे हो। अरे टॉमी क्या बताऊं, आज बॉस ने बहुत काम कराया, मैं तो चला सोने। मालिक कितना मेहनत करते हैं, वो दिन भर काम करते रहते हैं। पहले हमेशा मालिक मेरे पास आकर मेरे पैरों को धुलते रहते थे, अब वक्त है मैं मालिक की सेवा करूं। जल्दी से जाकर इस टब में पानी भर लेता हूं। चलो अब मालिक को उठाता हूं। मालिक मालिक उठो, अब अपने पैरों को इस टब में डालो, आज मैं आपकी सेवा करूंगा। अरे टॉमी इसकी क्या जरूरत थी, चलो कोई ना तुम धुल दो। लाइए मालिक पैर। टॉमी तुम कितने अच्छे हो, भगवान सभी को तुम्हारे जैसा टॉमी दे। कितना गंदा है, कितने दिन से पैर नहीं धुले। अरे टॉमी बस करो, अब ज्यादा सेवा मत करो। दोस्तों अगर आपको भी मेरा टॉमी थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।